अब बात करते हैं कि खांसी कितनी तरह की होती है। मेडिकल साइंस के अंदर खांसी को दो अक़साम में तकसीम करते हैं। पहली किस्म आर्जी खांसी या एक्यूट कफ है। ये आमतौर पर अचानक शुरू होती है और 3 हफ्ते के अंदर ख़त्म हो जाती है। और दूसरी किस्म दायमी खांसी या क्रोनिक कफ है, जिसको देरीना खांसी भी कहते हैं। ये आमतौर पर 8 हफ्तों से ज़्यादा चलती है।